नना टेडी बियर सालगिरह की पार्टी के लिए तैयार हो रहा था कि अचानक टेडी बियर आ आ छेंक। टेडी बियर, मुझे बस 1 मिनट बगैर छेंक के रहना है। टेडी बियर आ छेंक। कब केक आवा नहीं एक और छेंक नहीं। टेडी बियर आ छेंक। टेडी बियर आवा, यही मुझे छेंके दिला रहा था। टेडी बियर आखिरकार अब मुझे छेंक नहीं आएगी। आवा नहीं। टेडी बियर छेंक। कप केक। लगता है गुब्बारे हमारे बगैर ही पार्टी में जा रहे हैं।